अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, मेरा नाम काशिफ है और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल जिसका नाम है इलेक्ट्रिक ऑनलाइन। जी व्यूवर्स, आज एक इंस्टेंट गीज़र है हमारे पास, एलपीजी यानी कि सिलेंडर पे चलने वाला। भाई इसकी तमाम चीज़ें ठीक है, उसके बावजूद भी ये स्टार्ट नहीं हो रहा। अब इसमें क्या मसला है, इसमें एक छोटा सा फॉल्ट है, वो आगे चल के आपको वीडियो में पता चल जाएगा। ये आप देख लें भाई, सिलेंडर वाला ये गीज़र है और इसकी मैं सिलेंडर आपको गैस भी ऑन करके दिखा देता हूँ कि भाई बिल्कुल ठीक ठाक इसमें गैस आ रही है और सिलेंडर भी ये आधा फुल है, यानी कि इसमें गैस भी है। उसके बावजूद जो भाई ये जो गीज़र है इंस्टेंट, ये टिक टिक ज़रूर कर रहा है लेकिन स्टार्ट नहीं हो रहा। अब इसमें प्रॉब्लम क्या है वो आज की इस वीडियो में आप दोस्तों को दिखानी है कि भाई इसमें क्या मसला है। तो ये गैस भी आप देख लें, मैंने ये गीज़र वाला पाइप है जो इंस्टेंट गीज़र से आ रहा है, इसके साथ मैं इसके जो रेगुलेटर के साथ इसका मैं पाइप लगा देता हूँ और सिलेंडर को मैं करता हूँ ऑन, और उसके बाद गीज़र आपको ऑन करके दिखाता हूँ कि भाई ये ऑन नहीं हो रहा है। इसकी हर चीज़ ठीक है, मैं आपको इंस्टेंट गीज़र को ओपन करके भी दिखा देता हूँ, मैं खुद भी चेक कर लेता हूँ कि भाई आखिर मसला क्या है, ये क्यों नहीं स्टार्ट हो रहा। तो भाई ये मैं इसको ज़रा इसकी जो टूटी है ऑन करता हूँ, तो आप देख लें ये स्पार्किंग ज़रूर कर रहा है, टिक टिक कर रहा है, ये देख लें भाई, लेकिन भाई ये ऑन नहीं हो रहा और गर्म पानी नहीं दे रहा। तो इसमें फॉल्ट क्या है, तो इसका फॉल्ट देखने के लिए गीज़र को कर लेते हैं ज़रा ओपन और उसके बाद आपको दिखाते हैं। जी तो प्यारे दोस्तों, ये गीज़र मैंने ओपन कर चुका हूँ और आपको नज़र भी आ रहा होगा भाई, इसकी तमाम चीज़ें मैंने अंदर से ज़रा चेक कर लूँ और उसके बाद आपको दिखा देता हूँ। भाई ये तारें वगैरह भी इसकी बिल्कुल ठीक ठाक लगी हुई हैं। भाई ज़ाहिर है ये टिक टिक कर रहा है, हर चीज़ ऑन है, तो भाई अंदर से भी चीज़ें ठीक ही होंगी। तो अब इसका एक और मसला क्या है कि ये गैस का पाइप जो है, ये इसके अंदर गैस बहुत ज़्यादा भर रही है। मतलब कि जैसे ही मैं गीज़र के साथ जो पाइप लगा होता है, जहाँ पर गैस पाइप लगाने की जगह होती है इंस्टेंट गीज़र में, वो मैं जैसे ही उतारता हूँ वो पटाखा मारता है, मतलब कि गैस के अंदर भर जाती है, आगे गैस से पहुंच नहीं रही या क्या मसला है। तो भाई ये मैं अभी देख रहा हूँ आपके सामने, आपको भी साथ साथ बताऊंगा कि भाई इसमें क्या फ़ॉल्ट है। अलबत्ता ये आपके सामने आप देख लें भाई, मैंने इसको सब चीज़ें, ये मैंने जब जैसे ही ये पाइप उतारा है तो इसके अंदर बड़ा सा छोटा सा एक पटाखा मार रहा है ये, तो ये फ़ॉल्ट है इसमें। अब क्या है इसका फ़ॉल्ट, ये मैंने आपको आज की इस वीडियो में बताना है। तो भाई देख लें आप खोलें ज़रा, ये इसमें अंदर गैस भी ये ठीक ठाक गैस आ रही है, ये आपको आवाज़ भी से अंदाज़ा हो रहा होगा, ये देख लें भाई। तो इसका मैं दोबारा पाइप लगाता हूँ और इसको अब देखता हूँ भाई ऑन करके टूटी को कि भाई ये स्टार्ट हो रहा है या नहीं। तो ये आप देख लें भाई, स्पार्किंग ये ठीक ठाक कर रहा है, आप सुन भी लें, लेकिन भाई इसका जो बर्नर है यानी कि चूल्हा जो है वो स्टार्ट नहीं हो रहा। तो आपके सामने गैस भी आ रही है, टिक टिक भी कर रहा है, उसके बावजूद भी स्टार्ट नहीं हो रहा। तो अब इसमें फॉल्ट क्या है वो मैं आपको बता देता हूँ। अब फॉल्ट पे आ जाते हैं। तो भाई ये आपके सामने आपको एक रेगुलेटर नज़र आ रहा है सिलेंडर के ऊपर जो लगा हुआ है, भाई यही इसका फॉल्ट है। तो अब आप सोच रहे होंगे वो कैसे। भाई मैं आपको एक बात बता दूं कि इस रेगुलेटर के अंदर किट होती है, यानी कि जो सिलेंडर के प्रेशर को कम करके आपको आगे गैस देती है। तो इसकी जो किट होती है अंदर, किटें जो हैं वो फट चुकी हैं, फारग हो चुकी हैं। तो अब हमने क्या करना है, इसका रेगुलेटर चेंज करना है बस। तो ये वीडियो बनाने का मकसद ये है कि खुदा ना खास्ता कि मसला हो जाए कि अगर आपका भी गीज़र ऐसे ही कर रहा हो तो आपको पता हो कि भाई ये छोटा सा फॉल्ट है, आप गीज़र खुलवाने के बजाय आप अपना ये रेगुलेटर चेंज कर लें, जो कि ये देख लें आप भाई, ये जो है पटाखा मारने का मकसद ये कि ये प्रेशर को कंट्रोल नहीं कर रहा। रेगुलेटर का मतलब ये होता है कि ये कंट्रोल करना, तो भाई ये कंट्रोल नहीं कर रहा है। इसके अंदर से जो किटें होती हैं वो रेगुलेटर की वो फारग हो चुकी हैं। तो भाई अब हमने क्या करना है, सिंपल सा तरीका करना है कि भाई रेगुलेटर को नया ले जाते हैं और उसके बाद आपको नया रेगुलेटर इसके साथ लगा के गीज़र को ऑन करके दिखाते हैं। जी तो मेरे दोस्तों, नया रेगुलेटर मैं लेकर आ चुका हूं और ये आपको अपनी मार्केट से 200 से 250 रुपये के दरमियान में मिल जाएगा। भाई ये मैं इसको ले आया हूं और अब बस इसको मैंने सिलेंडर के साथ इंस्टॉल करना है। ये आपके सामने देख लें भाई, इसका जो है वो प्रेशर का तल्लुक होता है भाई, ताकि ये सिलेंडर के प्रेशर को कंट्रोल कर सके। मैं इसको यहाँ पर टाइट कर लेता हूँ और उसके बाद इसका पाइप लगा के आपको दिखाता हूँ। जी तो मेरे दोस्तों, इसका जो रेगुलेटर है मैंने सिलेंडर के ऊपर टाइट कर लिया है और अब गीज़र का पाइप मैं इसके ऊपर लगाता हूँ और सिलेंडर को ओपन करता हूँ। यहाँ से इसका जो वाल है यानी कि इसको मैं खोल लेता हूँ और उसके बाद गीज़र को स्टार्ट करते हैं भाई बिस्मिल्लाह करके और देखते हैं भाई गीज़र स्टार्ट हुआ है या नहीं। तो यहाँ से मैं ज़रा इसको ओपन कर लेता हूँ और अब चलते हैं गीज़र की तरफ और वहाँ से गीज़र की जो टूटी है उसको मैं ऑन करता हूँ और देखते हैं भाई क्या सूरत हाल है, गीज़र हमारा स्टार्ट होता है या नहीं। तो यहाँ से इसको ऑन कर लेते हैं, बिस्मिल्लाह। तो भाई ये प्यारे दोस्तों आपके सामने देख लें भाई, बिल्कुल इजी तरीके से जो है वो ऑन हो चुका है गीज़र और बेहतरीन जो है वो परफॉर्मेंस दे रहा है। इनके गीज़र में कोई मसला नहीं था, लेकिन ये छोटे से फॉल्ट ने हमें एक नई चीज़ बता दी है भाई। आप दोस्तों को भी पता होनी चाहिए कि भाई इसके रेगुलेटर में भी प्रॉब्लम आ सकती है। आपके सामने देख लें भाई, अब बेहतरीन जो है वो
गर्मा गर्म पानी आपको आते हुए नज़र भी आ रहा होगा और बेहतरीन इसका जो बर्नर है वो भी चल रहा है और पानी देख लें आपके सामने गरम गरम पानी जो है वो आ रहा है। तो भाई ये छोटी सी चीज़ थी, मैंने सोचा आप दोस्तों के साथ भी शेयर कर लें। खुदा ना खास्ता अगर आपके मसला ऐसा कोई बन जाए तो आपको पता हो कि भाई ये फॉल्ट भी हो सकता है। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल पर नया चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। दुआ में ज़रूर याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।